मजाक। क्यों करते हैं लोग मजाक? मजाक मजाक में लोग ऐसा मजाक कर देते हैं जिसकी कोई हद नहीं। मुझे हंसी भी नहीं आई, खुद बोल के हंस लिए और वो मजाक था। मुझे पता है मेरा क्या छोटा है, क्या बड़ा है, क्या पहना है, कैसी दिखती हूँ। तुम अपनी ओपिनियन अपनी जेब में रखो। हाँ, मैं हूँ ओवर सेंसिटिव। मेरी जिंदगी में सब सीरियस रहा है, मुझे नहीं समझ आते मजाक। तुम्हारे मजाक के चक्कर में ना जाने कितने दिन रोई हूँ, कितने दिन लगे हैं ओवरकम करने में। हम तो गुस्से में भी किसी को हर्ट नहीं कर पाते और तुम मजाक में कर लेते हो। तुमको बुरा ना लग जाए इसलिए हम तुम्हें बोल नहीं पाए, लेकिन सुनो, अब न करना हमसे मजाक, क्योंकि बहुत हुआ सम्मान तुम्हारी ऐसी तैसी। मजाक। क्यों करते हैं लोग मजाक? मजाक मजाक में लोग ऐसा मजाक कर देते हैं जिसकी कोई हद नहीं।